इस रेसिपी के बारे में शायद आपको पता नहीं होगा। सबसे पहले कद्दू को कट करना है, तेल में फ्राई करना है, फिर उसको पीस पीस करके काटना है और ठीक से उसको उबालने के बाद चम्मच से उसको मिला लेना है। मिलाने के बाद 1 चम्मच चीनी, 1 चम्मच मैदा ऐड करना है। ठीक से उसको मुलायम करने के बाद गोल गोल लड्डू का शेप देना है। फिर उसको तेल में ऊपरी भाग को मिला लेना है। मिलाने के बाद एक एक करके ठंडे तेल में उसको डालना है। डालने के बाद तब तक उसको भूनना है जब तक हमारा लड्डू गोल्डन कलर का ना हो जाए। यदि आप हमारे चैनल में नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और हमारे वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना।